आप अभी मौलाबाग छात्रावास में उपस्थित हैं, बाढ़ का निरीक्षण करने आए हैं। क्या है, किन समस्याओं को झेल रहे लोग हैं? माने आयशा और आरवाईए के संयुक्त टीम मनोज बंजल के नेतृत्व में अभी हम लोग जांच पड़ताल करने के लिए आए हैं। ये मौलाबाग कल्याण छात्रावास है, हॉस्टल नंबर 2। पूरा इसका जो कैंपस है वो पानी से भरा हुआ है, लगभग जांग भर पानी है। और ये पुरानी बिल्डिंग है, एकदम जर्जर है। ये जब बारिश पड़ रहा था तो पूरा टपक रहा था और पूरा पानी नीचे लगा हुआ है। अभी हम लोग जब छात्रों से बातचीत कर रहे थे तो मालूम चला कि अभी तक कोई प्रशासन का प्रतिनिधि बातचीत करने के लिए नहीं आया। वीडियो साहब आए थे संवाद करने के लिए, तो उन्होंने कहा कि भाई आप क्या तो अपने गांव चले जाइए या हम आपको दूसरी जगह शिफ्ट करें। लेकिन अभी ये जो बच्चे हैं ये अभी एग्ज़ाम का दौर है, अभी एग्ज़ाम होने वाला है। अभी बीएड के भी बहुत सारे छात्र स्टूडेंट हैं जो कहीं कहीं जा कर के फॉर्म डाल रहे हैं। बहुत सारे जो छात्र हैं जो बाढ़ पीड़ित हैं, माने बाढ़ उनके गांव में बाढ़ आया हुआ है। जैसे शाहपुर वाला इलाका चले जाइए, या बढ़ाला वाला इलाका चले जाइए, वहाँ पूरा उनका गांव जो है बाढ़ से घिर गया, अपने गांव से संपर्क टूट गया। तो इस स्थिति में वो अपने गांव कैसे जाएंगे, आप समझ सकते हैं। ये हम सीधे तौर पर यहाँ हम जांच पड़ताल करने के बाद, हम छात्रों से बातचीत करने के बाद हम प्रशासन से ये अभी मांग करते हैं कि तत्काल आए, प्रशासन आए और यहाँ के पानी की निकासी की व्यवस्था करे। यहाँ के पानी को खींच करके दूसरी जगह छोड़ा जाए। और छात्र जो अभी मालूम चला कि यहाँ जो छात्रों को जो राशन मिलता था वो अगस्त महीने में मिला, और ये सितंबर चल रहा है, अक्टूबर, आज से अक्टूबर शुरू हो जाए तो 1 महीना से ज़्यादा हो गया जो राशन इन लोगों को नहीं मिला है। तो राशन भी खत्म हो गया है। गांव से जो भी पैसा मिलता था वो भी अब गांव से संपर्क टूट। सरकार लगातार प्रेस बयान के जरिए बोल रही है ये तमाम चीज़ों को लेकर के हम लोग ने जब जांच किया, छात्रों से बातचीत की, तो ये गंभीर समस्या है जिसको प्रशासन इसको माने पूरी गंभीरता से ले। अगर गंभीरता से नहीं लेती है तो छात्र संगठन आयशा और इनकलाबी नौजवान सभा हम लोग बाध्य हो जाएंगे आंदोलन करने के लिए।